नमस्कार दर्शक मित्रों, वन डिजीज वन रेमेडी में मैं डॉक्टर केतन शाह आपका स्वागत कर रहा हूं। आजकल खांसी के बहुत सारे पेशेंट अभी आ रहे हैं। मैं ये वीडियो अराउंड आप समझो कि दिवाली के आसपास, मतलब अक्टूबर नवंबर की सीजन्स की बात कर रहा हूं। तो अभी क्या होता है कि ज़्यादातर बर्थडे आप देखोगे तो अगस्त, सितंबर, अक्टूबर उसी में ही ज़्यादा आती है। बच्चों की स्कूल ट्रिप भी ज़्यादातर यही सीज़न में होती है और दिवाली वगैरह भी की वजह से मिठाई खाना होता है। बर्थडे में भी लोग मिठाई खाते हैं और मैंने देखा है कि जो स्कूल के बच्चे हैं जब स्कूल ट्रिप पे जाते हैं तो गुलाब जामुन है या ऐसी स्वीट जो लंबे समय तक रख सकते हैं, ऐसी स्वीट वो लोग वहाँ देते हैं। तो उसकी वजह से जो खांसी होती है, पर्टिकुलरली मीठी चीज़ खाने से खांसी होती है। और खांसी कैसी होगी? ड्राई कफ होगा, मतलब जैसे ही स्वीट खाएंगे गले में कुछ सेंसेशन आएगा और उसकी वजह से एक सूखी खांसी आएगी। हंसने से, बोलने से, ठंडी हवा लगने से। अभी इस वेदर में अभी ठंडी हवा शुरू हो गई है तो ठंडे वेदर में भी सूखी खांसी शुरू हो जाती है। तो मीठा खाने से, ठंडी हवा लगने से जो खांसी आती है, रात को पेशेंट सो गया है और उसको एक सफोकेटिव फीलिंग्स आता है, ऐसा लगता है कि उसका सांस रुक गया है और वो बैठ जाता है। ऐसे सारे सिम्टम्स में जो मैं दवाई सजेस्ट करता हूँ वो स्पोंजिया 30 3 गोली 3 बार लेने से जो मैंने डिस्क्राइब किया है, इस तरह की खांसी में बहुत अच्छा रिलीफ मिलता है। और ये खांसी में जो स्पोंजिया की खांसी है वो कुछ गर्म ले तो उसको अच्छा लगता है और कुछ भी खाने पीने से जो खांसी में आराम मिलता है, ऐसी चीज़ों में आप स्पोंजिया ले सकते हैं। तो ये सब बात हुई स्पोंजिया। ये प्रैक्टिस में मैं बहुत यूज़ करता हूँ। और ड्राई खांसी के लिए ऐसा लिखा है बुक में कि जैसे वो कारपेंटर जो लकड़ी में वो करता है तो उसकी वजह से जो करवट से चलता है उसकी वजह से जो आवाज़ आती है, ऐसी खांसी आती है इसमें। तो यही बात थी स्पोंजिया की। थैंक यू वेरी मच।